नमस्कार दोस्तों, हम बात करने वाले हैं आज अरूसा के बारे में, जिसको आयुर्वेद में हमें वासा कहा जाता है और अंग्रेजी में इसका मालाबार नट कहता है। इसका वैज्ञानिक नाम जस्टिकस आदोटोडा वासिका है। हमारे आयुर्वेद में इसका बहुत ही ज़्यादा उपयोग है, इसलिए हमारे चरक संहिता में कहा गया है, जहाँ रहे वासा ना रहे खांसा, ना रहे खांसा। तो दोस्तों, ये औषधि हमारे लिए बहुत ही लाभकारी है। ये खांसी, कफ और अस्थमा के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। दोस्तों, ये जितना भी मैं इसके बारे में बताऊं उतना बहुत कम है, तो यथासंभव जो होगा मैं आपको इसके बारे में आपको जानकारी दूंगा। तो दोस्तों, ये आप जो पेड़ दिख रहा है इसको सफ़ेद वासा कहे जाते हैं, एक काला वासा कहते हैं। मैं अपनी आने वाली वीडियो में भी उसके बारे में भी अवगत कराऊंगा। तो दोस्तों, इसको अपने प्रांत में अलग अलग नामों से जानते हैं। जैसे हमारे बुंदेलखंड में इसको रूस कहते हैं, असम में इसको बखरपात कहते हैं। तो दोस्तों, और हमारे उत्तर भारत में तो लगभग से सभी लोग जानते हैं, जिसे वासा के नाम से जानते हैं। तो अपने क्षेत्रीय भाषा में इसको हो सकता है अलग अलग नामों से जानते हों। तो दोस्तों, ये पत्तियां देख लीजिए कैसे इसकी आप पहचान करेंगे। इसके फूलों से ही आपके इसके फूलों में हल्की गुलाबी कलर की देखिए जो धारियाँ दिख रही हैं दोस्तों, वो आप इसकी खास पहचान कर लेंगे। ये देखिए जो इसकी बैगनी कलर की इसकी धारियाँ इसकी मंजरी में जो दिख रही हैं, इससे भी आप इसकी पहचान कर सकते हैं। और इसके गुच्छे में देखिए कैसे फूल लगते हैं, तो आप ये इसकी कुछ विशेष पहचान है। इसके पत्ते में भी दोनों तरफ उभार रहता है, आपको दिख रहा है। तो दोस्तों, मैं आपको इसके कुछ आयुर्वेदिक लाभ बताने वाला हूँ। यदि इसके रस को शहद के साथ सेवन करते हैं तो हमें खांसी और कफ में अच्छा लाभ होता है। अरूसे के पत्तों का रस अदरक के रस और शहद के साथ मिक्स करके सेवन से अस्थमा रोग में भी लाभ होता है। अरूसा की जड़ की छाल का चूर्ण शहद के साथ लेने से टीबी की खांसी, सूखी खांसी और खूनी खांसी में लाभ होता है। दोस्तों, 1 ग्राम वासा का पाउडर, 1 ग्राम मुलेठी, 250 मिलीग्राम शतावरी का मिश्रण लेने से अल्सर की बीमारी में लाभ होता है। गले की खराश के लिए 2 चम्मच शहद के साथ 1 चम्मच ताज़े पत्तों का रस खाने के बाद 2 बार लेने से हमें गले की खराश में बहुत ही ज़्यादा लाभ होता। तो दोस्तों, अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो और आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार, जय हिंद।